वेरी गुड, रिलैक्स। वाओ, बहुत बढ़िया। वाओ वाओ, रिलैक्स। वाओ, वेरी गुड। वाओ, वेरी गुड, वेरी गुड। वाओ वाओ। यहाँ चलते हैं, इसके बाद इस पे चलते हैं, इसको एडजस्ट करते हैं, L4 L5 S1 को ट्रीट करते हैं और इनका जो है एडजस्टमेंट कर देते हैं। रिलैक्स, वेरी गुड। ये हो रहा था ना दर्द? ठीक है, एक बार गहरी सांस लो, टेक अ डीप ब्रीथ, एक्सहेल, रिलैक्स। बहुत बढ़िया। एक बार सीधा लेटिएगा। ठीक है, पैर मोड़िए दोनों जी। वो गिर नहीं जाएगा। दोनों सिर के पीछे हाथ फिंगर लॉक करके रखिएगा। बहुत बढ़िया। कब से है ये समस्या आपको वैसे? डॉक्टर साहब ये मेरे करीब 4 साल से है। 4 साल से? हाँ। थोड़ा पीछे आइएगा मेरे ऊपर। बहुत बढ़िया। 4 साल से पहले दवा या कुछ लिया था आपने? जी डॉक्टर साहब, इलाज तो करवाया लेकिन कोई डॉक्टर सही मिला नहीं। ठीक है, ओके। ठीक है, गहरी सांस लो, छोड़ो, फिर एक बार छोड़ो, फिर छोड़ो, रिलैक्स। वेरी गुड। एक साइड मतलब एक साइड से करवट लेना मेरे साइड को। बहुत बढ़िया। थोड़ा बाहर को आओ, इस साइड को। गुड। दोनों पैर सीधे रखो। बहुत बढ़िया। जैसे मैं रखूं वैसे ही रखे रहने देना। बहुत बढ़िया। उसको उठाओ, घूमो थोड़ा सा, बस। दोनों हाथों को आपस में पकड़ लो, इससे ही पकड़ लो हाथ को। बहुत बढ़िया। ये हो गया L1 L2 T12 पकड़ते हैं, इधर पैल्पेट करते हैं, इधर L5 S1 को पकड़ते हैं, पैल्पेट करते हैं और बहुत अच्छा एक थ्रस्ट देते हैं और थ्रस्ट में जो एक क्रैक की आवाज़ आती है। ठीक है, गहरी सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स। वाह, ठीक है। एक बार इस साइड आइए, इस साइड उठ के आइए, इस साइड लेटना। बहुत बढ़िया। थोड़ा सा और आ जाओ, बस बस। आप कुछ मत करो, बाकी मैं कर लूँगा। पैर को थोड़ा सा ये दूसरा ऊपर उठाओ, बस बस। आप मत करो, मत करो, मत करो। बस दोनों हाथ पकड़ो, मेरे को हाथ डालने दो, बस। फिर एक बार पैल्पेट करके देखते हैं और एक बार अच्छी सी आवाज़ देते हैं। बस, रिलैक्स, गहरी सांस, रिलैक्स। वाओ, बहुत बढ़िया। थोड़ा इस साइड आओ। ठीक है, ढीला छोड़ देना, शरीर बिल्कुल सीधा रखना। ठीक है, वाओ, रिलैक्स। एक बार और। वाओ, काफ़ी अच्छी आवाज़ आई ना? हाँ डॉक्टर साहब। बहुत बढ़िया। ठीक है, अब चलते हैं इधर पैरों की तरफ। एक लेंथ को देखते हैं, पैर इक्वल हैं या नहीं। इससे पता लग जाएगा अभी कौन सा पैर बराबर है, कौन सा छोटा है। देखते हैं पहले। सामने इसकी ओर चलते हैं तो देखो ये पैर ऊंचा दिख रहा है, सामने देखो। और ये पैर जो है हल्का सा नीचा, देखो। ऐसे करके देखिएगा आप। और इसको छोड़ते हैं, इसको इक्वल करते हैं, एक आवाज़ आएगी। वाह,
गुड, वेरी गुड, रिलैक्स। एक बार उल्टे लेटना। जैसे पैर उधर का ही रहेगा। हाँ हाँ, यहीं उल्टे लेट जाइए। वेरी गुड। दोनों पैरों को यहाँ से देख लेते हैं। थोड़ा पीछे आओ, बैठ से बाहर और आओ। ठीक है, देखने चलते हैं। ठीक, ओके। थोड़ा सा ऊपर जाओ, बेड पे बाहर पैर अंदर करो और करो। गुड है, वाह, वेरी गुड। डॉक्टर साहब आवाज आ रही है, नस भी ढीली हो रही है। क्या हो रहा है? नस बहुत अच्छा ढीलापन महसूस हो रहा है। थैंक यू। एक आवाज़ और आएगी, इसमें भी आएगी हल्की सी। नहीं आएगी, कोई नहीं। उठ के बैठना, सामने की साइड फेस करके। इस साइड फेस कर लो। इधर को पैर हाँ, कान पर। बिल्कुल ढीला रखना शोल्डर को। गुड, वेरी गुड। वेरी गुड। वेरी गुड। ठीक, बहुत बढ़िया। फुल बॉडी रिलैक्स होगी, आपकी मसल्स रिलैक्स होंगी। इससे जो भी आपके दर्द होगा वो अब ख़त्म हो जाएगा। डॉक्टर साहब सही लग रहा है। बहुत अच्छा। हाँ डॉक्टर साहब, अच्छा मतलब ये जो जकड़न थी ना, हाँ। वो डॉक्टर साहब कुछ बहुत कम लग रही है, मतलब जकड़न उतनी लग नहीं रही। ठीक है, मैं अभी और करता हूँ। ये है ISTM थेरेपी। पूरी स्पाइन एक बार में कवर अप हो जाएगी। ये बीच में जगह छूट जाती है क्योंकि जो स्पाइनस प्रोसेस होते हैं हमारे वर्टिब्री के, ये इनको जो है टच नहीं करता है इसमें। अगर हमें टच नहीं करना है तो हम उस हिसाब से टारगेट करते हैं, और केवल हमको यही जगह को स्पाइन के जो है स्पाइनस प्रोसेस को जो हमारे टच करना है तो इसको इस टाइप से घुमा लेते हैं। झुकने में भी दर्द नहीं हो रहा है, हाँ जी, और जो जकड़न थी वो भी बहुत काफ़ी बेहतर है। जी जी। बहुत बेहतर ये है। जो आपके यहाँ पर भी जकड़न थी पीछे स्पाइन में, अभी ये कैसा लग रहा है? एक बार अभी झुक के नहीं। देखिएगा। अभी नहीं है डॉक्टर साहब, जी जी जी। बिल्कुल भी नहीं है। कहीं भी आप टर्न होके देखिएगा, जैसा भी आपको कहीं भी लग रहा हो ना, मैं अभी भी ट्रीट करूंगा आपको। नहीं डॉक्टर साहब, अभी नहीं लग रहा। नहीं